दोस्तों आज आपको सिखाएंगे कि पावर सप्लाई जो एक ही एसएमपीएस से 12 वोल्ट और एलईडी ड्राइवर की सप्लाई निकाली जाती है, उसकी चिप ख़राब हो तो हम जो आपको चिप ना मिले तो कौन सा मॉड्यूल लगाए इसकी जगह। मॉड्यूल लगा दोस्तों, इस मॉड्यूल का नंबर है गोल्ड 27E। दोस्तों इस मॉड्यूल का हम 32 से 40 इंच एलईडी पर लगा सकते हैं। दोस्तों आज आपको सिखाएंगे कि पावर सप्लाई जो एक ही एसएमपीएस से 12 वोल्ट और एलईडी ड्राइवर की सप्लाई निकाली जाती है, उसकी चिप ख़राब हो तो हम जो आपको चिप ना मिले तो कौन सा मॉड्यूल लगाए इसकी जगह। दोस्तों सबसे पहले इसका शॉर्ट मॉसफेट और चिप निकाल लेनी है। दोस्तों चिप निकालने के लिए आपके पास हीट गन ना हो तो आप आयरन से भी निकाल सकते हो। दोनों साइड इसके सोल्डर डालकर दोस्तों इसके चिप और मॉसफेट दोनों निकालने हैं। दोस्तों सबसे पहले ये मॉड्यूल लगाने के लिए हम जो हमारी एसएमपीएस से 12 से 18 वोल्ट ड्राइव निकलती है, इस कंडेंसर पर जो आती है ड्राइव, जे वाले कंडेंसर पर, और जे वाली जो एसएमपीएस के थ्रू होकर जाती है, इस पर हम एक 220 के रेजिस्टेंस लगाएंगे 300 वोल्ट से। तो उसको इसके 300 वोल्ट बनते हैं ये जहाँ आ रहे हैं, जहाँ से जंपर डालकर इधर और इधर एक रेजिस्टेंस की एक पिन इधर लगा देंगे और दूसरी कंडेंसर के पॉजिटिव पर, और इसकी सप्लाई चेक करेंगे हम। दोस्तों इस कंडेंसर पर 30 से 50 तक वोल्ट हो चल जाएंगे। और दोस्तों ये मॉड्यूल जब भी लगाना, इस कंडेंसर को डिस्चार्ज करना सबसे पहले, और मेन फिल्टर को डिस्चार्ज करके फिर लगाएंगे। दोस्तों ये मॉड्यूल लगाना सिंपल ही है। इसकी लाल वाली वायर कलेक्टर है, मॉसफेट पे कलेक्टर पर लगाएंगे, और वाइट वाली वायर ड्राइव 12 से 18 वोल्ट, और ब्लैक वाली होगी ग्राउंड, मॉसफेट की ग्राउंड पर लगा देंगे। दोस्तों ये 3 पिन होगी, और अब बची अब इसकी येलो और ब्लू। येलो को हम लगा देंगे 12 वोल्ट पर, 12 वोल्ट पॉजिटिव पर, दोस्तों ये 12 वोल्ट वाला कंडेंसर है। ये 12 वोल्ट कंडेंसर की पॉजिटिव पर पीली येलो वाली, और ब्लू वाली नेगेटिव पर लगा देंगे।
और अब हम चेक करते हैं सप्लाई निकली कि नहीं निकली। दोस्तों अब इसके 12 वोल्ट निकल चुके हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए। थैंक्स।